नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सीमा बोरा। दोस्तों, मौसम बदल रहा है और बदलते मौसम में अनेक प्रकार की बीमारियां जैसे सर्दी, जुकाम, खांसी, जोड़ों में दर्द, एलर्जी जैसी अनेक प्रकार की समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। दोस्तों, आप योगासनों और ब्रीदिंग एक्सरसाइजों के नियमित अभ्यास करने से इन मौसमी बीमारियों से बच सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। सबसे पहले जब भी आप सुबह उठें, आपने इन अभ्यासों को अपने बिस्तर पर ही प्रैक्टिस करना है। इसमें सबसे पहले अभ्यास को करने के लिए आपने ऐसे ही पद्मासन, सुखासन, किसी भी आरामदायक आसन पर आपने बैठ जाना है। कमर गर्दन आपने अपनी बिल्कुल सीधी रखते हैं। इसके बाद आपने अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने सिर के ऊपर से ले जाते हैं। दोनों हाथों को ऐसे इंटरलॉक कर लेते हैं। हथेलियां ऊपर की तरफ रहेंगी। दोनों बाजू आपके कान के पास ऐसे सटे हुए हों और अपने पूरे शरीर को ऐसे ऊपर की तरफ स्ट्रेच करते हैं और फिर हथेलियों को ऐसे अपने सिर पर रख लेते हैं। ऐसे ही इसे अप डाउन करते हुए आप 8 से 10 बार प्रैक्टिस कीजिए। इसके बाद आपने अपने शरीर को ऐसे राइट साइड ऐसे मोड़ना है। कुछ देर ऐसे ही होल्ड करके रखते हैं। फिर सेंटर में आते हैं। इनहेल करते हुए लेफ्ट साइड जाते हैं, फिर सेंटर में आते हैं। ऐसे ही इस अभ्यास को भी आप 8 से 10 बार लेफ्ट राइट साइड से प्रैक्टिस कीजिए। फिर ऐसे सेंटर में आ जाते हैं। दोस्तों, इसके बाद हम नेक्स्ट अभ्यास करेंगे मर्जारी आसन। इसे करने के लिए आपने ऐसे ही वज्रासन की पोजीशन पर ऐसे बैठ जाते हैं और अपने दोनों हाथों को जमीन पर ऐसे रखते हुए ऐसे टेबल टॉप की स्थिति में आते हैं। श्वास अंदर भरते हुए अपने शरीर को ऐसे पीछे की तरफ स्ट्रेच करते हैं और अपनी पीठ को नीचे की तरफ करते हैं। एक्सहेल करते हुए अपने सिर को ऐसे नीचे की तरफ करते हैं और अपनी पीठ को ऊपर की तरफ करते हैं। यह अभ्यास हमारे स्पाइन से जुड़े सभी विकारों को दूर करता है और यह अभ्यास मौसमी बीमारियां जैसे सर्दी, जुकाम, खांसी, शरीर के जोड़ों में दर्द और अकड़न की समस्या को भी दूर करने के लिए सबसे बेस्ट और इजी एक्सरसाइज होती है। श्वास अंदर भरते हुए अपने शरीर को पीछे की तरफ स्ट्रेच करते हैं और एक्सहेल करते हुए अपने सिर को ऐसे नीचे की तरफ करते हैं। इसके बाद चाइल्ड पोज में रिलैक्स करते हैं। के लिए अब हम नेक्स्ट अभ्यास करेंगे सेतु बंधासना और नौकासना को एक साथ प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहले आपने ऐसे पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों पैरों को ऐसे घुटनों से मोड़ लेते हैं और श्वास अंदर भरते हुए अपने शरीर को ऐसे ऊपर की तरफ उठाते हैं। 5 से 6 ब्रीथ ऐसे ही होल्ड करके रखते हैं। दोस्तों, यह अभ्यास हमारी स्पाइन से जुड़े सभी विकारों को दूर करता है। जिन लोगों को कमर दर्द, पीठ दर्द, सर्वाइकल पेन जैसी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं, उन लोगों के लिए भी यह एक बेस्ट अभ्यास होते हैं। इनहेल करते हुए ऐसे सेतु बंधासना यानी ब्रिज पोज की पोजीशन पर आते हैं। एक्सहेल करते हुए नौकासना की पोजीशन पर आते हैं। ऐसे ही इस अभ्यास को कॉम्बिनेशन के साथ आप 8 से 10 बार प्रैक्टिस कीजिए। फिर धीरे धीरे ऐसे प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं। दोस्तों, बदलते मौसम में मौसमी बीमारियों को दूर करने के लिए अब हम नेक्स्ट अभ्यास करेंगे। ऐसे ही आपने वज्रासन की पोजीशन पर ऐसे बैठ जाते हैं और ऐसे डाउनवर्ड फेसिंग डॉग की पोजीशन पर ऐसे आते हैं और श्वास छोड़ते हुए ऐसे माउंटेन पोज की पोजीशन पर आते हैं। इसके बाद आपने अपने एक पैर को ऐसे पीछे रखते हुए, राइट पैर को ऐसे आगे रखते हुए ऐसे अश्व संचालन आसन की पोजीशन पर आते हैं और अपने पूरे शरीर को पीछे की तरफ स्ट्रेच करते हैं। 10 सेकंड ऐसे ही होल्ड करके रखते हैं। ऐसे ही इस अभ्यास को हम दूसरी साइड से प्रैक्टिस करेंगे। यह अभ्यास हमारे शरीर में जोड़ों में दर्द और अकड़न की समस्या को दूर करता है। ऐसे ही इस अभ्यास को आप 4 से 5 बार दोनों साइड से प्रैक्टिस कीजिए। इसके बाद डाउनवर्ड फेसिंग डॉग की पोजीशन पर आते हैं और चाइल्ड पोज में रिलैक्स करते हैं।
दोस्तों बदलते मौसम में मौसमी बीमारियों को दूर करने के लिए अब हम नेक्स्ट अभ्यास करेंगे हलासना। दोस्तों इस अभ्यास को सुबह उठकर आप अपने बिस्तर पर प्रैक्टिस कीजिए। यह अभ्यास हमारे गले में दर्द, गले में खराश, गले में संक्रमण, सर्दी, जुकाम, खांसी और शरीर में दर्द या जोड़ों में दर्द की समस्या को दूर करने का सबसे बेस्ट अभ्यास होता है। इसे करने के लिए आपने ऐसे पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने थाइस हिप्स के पास ऐसे रख लेते हैं और श्वास अंदर भरते हुए अपने दोनों पैरों को ऐसे 90 डिग्री के एंगल में ऐसे उठा लेते हैं। इसके बाद आपने ऐसे हलासना की पोजीशन पर आना है। ऐसे हलासना की पोजीशन पर आते हैं। अपने दोनों घुटने बिल्कुल सीधे रहें। 10 सेकेंड 30 सेकेंड ऐसे ही होल्ड करके रखते हैं। यह अभ्यास हमारे नाक, कान, गले के सभी विकारों को दूर करता है। इसके बाद आपने अपने दोनों पैरों को ऐसे अपनी फ्लेक्सिबिलिटी और स्ट्रेंथ के अनुसार जितना आप फैला सकते हैं उतना फैला लेते हैं। इस स्थिति में ध्यान रहे आपके दोनों घुटने बिल्कुल सीधे रहें। एक आरामदायक अवधि के लिए 30 सेकंड से लेकर 2 मिनट तक ऐसे ही इस अभ्यास को प्रैक्टिस करें। नॉर्मल ब्रीदिंग। इसके बाद आपने ऐसे अपने पैरों को मिला लेते हैं और धीरे धीरे ऐसे प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं। इसके बाद हम करेंगे पश्चिमोत्तानासना। ऐसे ही स्टाप पोज में आपने बैठ जाना है। श्वास अंदर भरते हुए ऐसे अपने दोनों हाथों को ऐसे ऊपर उठाते हैं। श्वास छोड़ते हुए ऐसे पश्चिमोत्तानासना की पोजीशन पर आते हैं। फिर ऐसे प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं।